आज हम बात कर रहे हैं खांसी की, जो अक्सर लोगों को सर्दी या बदलते मौसम में परेशान कर सकती है। खांसी अक्सर इम्यून सिस्टम कमजोर होने की वजह से होती है। ये खांसी जब लगातार कुछ हफ्तों तक बनी रहती है तो इनसे होने वाले कुछ लक्षणों का ध्यान रखना चाहिए और क्या कुछ आप घरेलू नुस्खे के रूप में इस्तेमाल कर सकते हैं। आइए जानते हैं यूनानी के मशहूर हकीम सुलेमान जी से। लिसोड़ा ले लीजिए 100-200 ग्राम, और ये गोल गोल छोटे छोटे बेर की तरह मिलते हैं, उससे छोटे, और 1 चम्मच में जितने आए उसे उबाल के पानी में और बच्चे को रोज पिलाएं। और बाकायदा इलाज करना तो माजून आर केयर है, जो हमारी इम्यूनिटी को बहुत स्ट्रॉन्ग करता है। बड़ा अच्छे नतीजे हैं। तो 5 महीने आप माजून आर केयर खिला सकते हैं, 1 चम्मच सुबह 1 चम्मच शाम।